भैया ये जो बाल गिर रहे हैं ना हमारे, हाँ तो क्या करना है? हाँ इनको ना तुम ऐसा करना, पन्नी में पैक करके हमको दे देना। क्या करना है? देखो कितने गिरे हैं। ठीक है दे देंगे, लेकिन बताओ काम आ जाएगा हमारे। करना क्या है उसका बाल का? अरे गुब्बारा ले लेंगे ना, वो आता साइकिल से लेके। अच्छा। बाल टूटे बाल दे दो करके चिल्लाता है। हाँ ये आइडिया तो बढ़िया है। अरे यार मालिक ये यार देखो, इनसे पूंछ उठा के पता नहीं कैसे देखो कर रहे अरे हैं। तो क्या हुआ? शर्म नहीं आती बताओ। अरे शर्म वाली क्या बात है यार, इसमें काम ना करें पूरा क्या? वो बाल अपना? कितना बिखरा पड़ा हाँ है। तो अभी पन्नी में भर लेंगे। इनको मना करो जरा। मना क्या करना है यार, अब काम ना करें क्या बोलूंगा? इनको सही तो मना कर करो, रहे हैं। कह दो ऐसे नहीं करा जाता।